एक घने जंगल के पास एक बड़ा नदी किनारा था। उस नदी के किनारे एक पुराना जामुन का पेड़ था। उस पेड़ पर एक चालाक बंदर रहता था। स्या वह बंदर रोज जामुन खाता और मस्त रहता। जामुन बहुत मीठे और स्वादिष्ट थे। एक दिन एक मगरमच्छ तैरता हुआ उस नदी के किनारे आया। वह थका हुआ और भूखा था। बंदर ने उसे देखा और पूछा, क्या तुम भूखे हो? मगरमच्छ ने कहा, हाँ, बहुत भूखा हूं। बंदर ने कुछ मीठे जामुन तोड़े और नीचे फेंक दिए। मगरमच्छ ने जामुन खाए और बहुत खुश हुआ। उसने बंदर से कहा, तुम बहुत दयालु हो। धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। अब रोज बंदर मगरमच्छ को जामुन देने लगा। मगरमच्छ हर दिन आता, जामुन खाता और वापस पानी में चला जाता। एक दिन मगरमच्छ ने जामुन घर ले जाकर अपनी पत्नी को खिलाए। उसकी पत्नी को जामुन बहुत पसंद आए। उसने पूछा, कहाँ से लाए ये? मगरमच्छ ने कहा, मेरे एक दोस्त बंदर दे दिए। पत्नी बोली, अगर जामुन इतने स्वादिष्ट हैं तो जरा सोचो उसके दिल का स्वाद कैसा होगा। मगरमच्छ डर गया, मगर उसकी पत्नी जिद करने लगी। उसने कहा, मुझे उस बंदर का दिल चाहिए। मगरमच्छ परेशान हो गया। वह नहीं चाहता था कि उसके दोस्त को कोई नुकसान पहुंचे, लेकिन पत्नी की जिद के आगे वह मजबूर हो गया। अगली सुबह वह बंदर के पास गया। उसने कहा, मेरी पत्नी तुम्हें अपने घर बुलाना चाहती है। बहुत खुश हुआ और बोला, वाह, मुझे भी आपकी पत्नी से मिलने की खुशी होगी। मगरमच्छ ने कहा, फिर चलो, मेरी पीठ पर बैठ जाओ, मैं तुम्हें अपने घर ले चलता हूं। बंदर खुशी खुशी नीचे आया और मगरमच्छ की पीठ पर बैठ गया। मगरमच्छ ने धीरे धीरे नदी में तैरना शुरू किया। जब वे नदी के बीच में पहुंचे तो मगरमच्छ थोड़ा गंभीर हो गया। बंदर ने पूछा, क्या बात है? तुम इतने चुप क्यों हो? मगरमच्छ ने सिर झुकाकर कहा, मुझे माफ करना दोस्त, लेकिन मेरी पत्नी तुम्हारा दिल खाना चाहती है। बंदर चौंक गया, लेकिन उसने घबराने के बजाय बुद्धि से काम लिया। वह बोला, अरे, तुमने पहले क्यों नहीं बताया? मैं तो अपना दिल पेड़ पर ही छोड़ आया हूं। मगरमच्छ हैरान हुआ और बोला, क्या, दिल पेड़ पर? बंदर ने कहा, हाँ, हम बंदर अपना दिल बाहर निकाल कर रखते हैं। जरूरत पड़े तो इस्तेमाल करते हैं। अगर तुम मुझे वापस ले चलो तो मैं दिल ले आऊंगा। मगरमच्छ थोड़ी देर सोचता रहा, फिर बोला, ठीक है, चलो वापस चलते हैं। वह यू टर्न लेकर फिर से पेड़ की ओर तैरने लगा। जैसे ही पेड़ के पास पहुंचा, बंदर फुर्ती से कूदकर